ये रास्ता बता देगा 12-13 किलोमीटर। कितना टाइम? हाँ टाइम लगेगा। चलो ठीक है, मुझे रास्ते पहले पहुँचना। चलो बाय बाय। साथ छोड़ दिया शायद। SD कार्ड फुल। कैसा फुल हो गया रे तू? 49 किलोमीटर NH3। 49 49 49 49 49 6-7 बजे तक 49 किलो आराम से पहले भी हो सकता है। थोड़ी स्पीड मेंटेन रखनी पड़ेगी। चलो
से निकलना था आपके। गाड़ी चढ़ गई, मेरी गाड़ी निकली थी। और मेरे पास नहीं है। पीछे एक i20 आ रही होगी, उसके पास है। हाँ i20 ग्रे कलर की। अरे ये आपका मैप भी चल रहा है। हाँ चंद्रताल कितना टाइम लगा देगा यहाँ से मान के चलो कम से कम 12-13 किलोमीटर चंद्रताल। हाँ। और चाचा की ढाबा वो रास्ते में बढ़ जाएगा पहले। कितना मतलब आज के हिसाब से कितने मिनट? मान के चलो अभी रास्ता ना आगे बहुत ख़राब है। बहुत खराब है। चलने वलने हैं आगे जाके पूरा, मुझे भी पता मैं कैसे यहाँ तक पहुँचा। अभी भैया आपको तो बहुत ऊँची लगती थी। हाँ क्योंकि 47 किलोमीटर दिखा रहा है। रोड तगड़ा खराब है। लेकिन मुझे 47 किलोमीटर जाना है, तुम्हें भी 47 किलोमीटर जाना है। आप नीचे गए थे? नहीं, मैं तो शिमला से गया था। तो हो सकता है ऐसे ही बना। शिमला वाला रास्ता सही है वैसे। बहुत सही है, इससे तो जमीन आसमान में बहुत फर्क है। अंदर सिटी का बात सही है। हाँ सिटी काजा के बहुत सही है, तो थोड़ा ऑफ रोडिंग रोड आएगा। काजा सही है वो हाँ रास्ता। सिटी काजा एक ही है, वो ज़्यादा सही है। अभी हमें जो चाचा का ढाबा आएगा। हाँ कम से मान के चलो 1 घंटा। 12-13 किलोमीटर, ये 12-13 किलोमीटर ये रास्ता ही बता देगा, ये रास्ता बता देगा 12-13 किलोमीटर। कितना टाइम? हाँ टाइम लगेगा। चलो ठीक है, मुझे रास्ते पहले पहुँचना। चलो बाय बाय। ये मैंने नहीं सोचा था ऐसा भी कूदना पड़ेगा। अभी 47 किलोमीटर प्रॉपर टाइम दिखा रहा है 7:44। Let's have a break. 15-minute break. हाँ, चलो आप लोगों से करते हैं शुरुआत।